लंबी सांस लो, छोड़ो, लंबी सांस लो, छोड़ो, लंबी सांस लो, छोड़ो, बस। हाँ अल्तमश, कैसा लग रहा है अभी? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है। हिजामा का सेशन किया आपने? फर्स्ट टाइम कर रहा हूँ। पहली बार था ये? पहली बार। इसके पहले कभी नहीं करना? नहीं। क्या तकलीफ क्या क्या थी आपको? बैक पेन था सिर्फ कमर में। और कब से था? 8 महीने पहले से। अच्छा, क्यों हो रहा था बैक पेन? मतलब क्या एक्टिविटी करने पे हो रहा था? कैसे स्टार्ट हुआ? वेट थोड़ा ज़्यादा उठा लिया था इसलिए। ओके, और नॉर्मली ऑफिस में जो काम होता है ज़्यादा चलना नहीं था, इसलिए एक्सरसाइज नहीं थी इसलिए। फाइन फाइन फाइन। तो हिजामा अभी करने के बाद अभी कैसे लग रहा है आपको? अच्छा लग रहा अच्छा लग रहा है? पहले से बेटर लग रहा है। है? ट्राई करना था। थोड़ा सा फ्री लग रहा है आपको? फ्री लग रहा है, पूरा पूरा बैक फ्री हो गया। और हिजामा करते टाइम में कुछ पेन वगैरह हो रहा था आपको? बिल्कुल भी नहीं। कुछ तकलीफ? बिल्कुल एक्चुअली बहुत सारे लोगों के बीच मन में डर है कि भाई हिजामा पेनफुल है और वो दिखता भी थोड़ा सा डेंजरस है, तो वैसा कुछ नहीं, बिल्कुल भी नहीं। हिजामा करने के बाद कुछ चक्कर वगैरह या कुछ नहीं, अभी तक तो नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। फ्रेश लग रहा है ना? फ्रेश, एकदम फ्रेश। चलेगा। अब ये एक बार किया अपन ने, हर 1.5 या 2 महीने के अंदर आप एक बार करवाओ। तो उसके बाद मैंने कायरो प्रैक्टिस का भी सेशन दिया आपको। तो हिजामा करने से आपके मसल्स वगैरह फ्री हो जाएंगे। थोड़ा सा ड्राई कपिंग किया अपन ने, फिर वेट कपिंग की, तो मसल्स फ्री हो जाएंगे। और जो कायरो प्रैक्टिस की वो बोन्स के ऊपर एक्ट करता है, तो आपका मसल्स भी फ्री किया अपन ने और बोन्स भी फ्री किया। तो वैसे पूरा बैक आपका फ्री करके दिया, तो काफ़ी अच्छा लगेगा। हर 1.5 से 2 महीने के अंदर एक सेशन लो आप, तो काफ़ी अच्छा लगेगा। इसके साथ साथ जो एक्सरसाइजेस आपको बताया हूँ मैंने बैक के लिए, जो पहले फिजियोथेरेपी के भी सेशन थे, तो वो एक्सरसाइज कंटिन्यू करो। बाकी 1.5-2 महीने के अंदर एक बार करो, अच्छा लगेगा। ठीक है, एक्सरसाइज तो है ही नहीं। बस, थैंक यू।